सो दिस इज़ योर जनरेटर सेट, सी हाउ टू स्टार्ट एंड ऑपरेट इट। पहले ये चोक पीछे करना है, ठीक है, ऐसा पीछे करना है, फिर इसको आगे कर देना है। ये पूरा आपका जनरेटर सेट है, ये वोल्टेज है, ठीक है, ये ऑन ऑफ स्विच है, ये सॉकेट्स है, ठीक है। ये पूरा आपका जनरेटर सेट है। मैं फिर से आपको ये प्रोडक्ट चालू करके बताऊंगा। चालू कर, फिर से देखो कैसे चालू करना है। इसको पहले पीछे करना है, इग्निशन ऑन करना है, चोक पीछे करना है, ठीक है, फिर आगे कर देना है, ठीक है। यहाँ पे आता है वोल्टेज, बंद कर। ठीक है सर।